वेस्टर्न टॉयलेट का यूज करते वक्त आपने इस तरह फ्लश में दो बटन देखे होंगे, जिसमें एक छोटा और एक बड़ा होता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इनका काम क्या है? तो आइए जानते हैं। दरअसल दोस्तों, बहुत सालों पहले हुई स्टडी में पाया गया कि टॉयलेट जाते वक्त काफी पानी खर्च हो जाता था, चाहे वो यूरिनल के लिए हो या फिर पॉटी। लेकिन पानी उतना ही वेस्ट होता था, जिससे इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अमेरिका के एक डिजाइनर ने निकाला था। उन्होंने टॉयलेट में डुअल फ्लश लगाने का आइडिया दिया था, जो वर्ल्ड वाइड फेमस हो गया। फ्लश में रहा ये बड़ा बटन सॉलिड वेस्ट रिमूवल के लिए होता है, जबकि छोटा बटन यूरिनल वेस्ट के लिए होता है, जिसे दबाने पर 3 से 4 लीटर पानी निकलता है। इसलिए अब ध्यान रखें कि कौन सा बटन कब दबाना है।